मैं लड़का होती ना, मजा आए। काश मैं लड़का होती। कि लड़का होना आसान नहीं होता, दोस्त की यारी, घर की जिम्मेदारी संभालना आसान नहीं होता, घर परिवार के लिए घर से दूर जाना, माँ को सब फोन पर ठीक बताना आसान नहीं होता, हर हालत में शांत रहकर चीजों को सोचना और समझना आसान नहीं होता, कि हर हालत में चीजों को सोचना और समझना आसान नहीं होता। और मैं एक बात बता दूं आपको, लड़का होना आसान नहीं होता।